நமோ ஹரிஹந்தானம், நமோ சித்தானம், நமோ ஹரியானம், நமோ உபச்சயானம், நமோ லோயே த்ரிகாலவர்த்தி சவசகுணம். மங்களம் பகவான் வீரோ, மங்களம் கௌதமோ கணி, மங்களம் குந்தகுந்தாரியோ, ஜெயந்த் தர்மோஸ்து மங்களம். சர்வ மங்கல்யம் மங்கல்யம், சர்வ கல்யாண காரகம் பிரதானம், சர்வ தர்மானம் ஜெயினம் ஜெயத்து சாசனம். ஓம்கார பிந்து சயுக்தம் நித்யம் தியந்தி யோகினம், காமதம் மோக்ஷதம் செய்வ ஓம்காராய நமோ நம. நம சமய சாராய சுவானுபூத்தியாய சகாஸ்தே சிஸ்வபாவாய பாவாய சர்வபாவாந்தர்ச்சிதே. அக்னாந்திமிராந்தானாம் ஜ்ஞானா ஜன் சலாகயா சக்ஷுருன்முலித்தம் யேனம் தஸ்மே ஸ்ரீ குருவே நம. ஆத்மா ஜ்ஞானம் ஸ்வயம் ஜ்ஞானம் ஜ்ஞானாத் அன்யத் கரோதி கிம் பரபாவஸ்ய கர்த்தாத்மா மோஹயம் வ்யவஹாரிணம். மங்கள்மய மங்கள்கரன் வீத்ராக விக்னான் நமுதா ஹி ஜாதே பயே அரிஹந்தாதி மகான். ஓம் நம சித்தேபிய நம சித்தேபிய நம சித்தேபிய. அனந்த அனந்த சித்தோ கி நிர்வாண பூமி ஐசா சாஸ்வத் சமசிகர் தீர்த்ததாம். உஸ்மே மாவீர் பரமாத்மா கா சாசன், குன்குன் ஆச்சாரிய பகவான் கி அம்னாய், அம்ரச்சந்திர ஆச்சாரிய பகவான் கி பரம்பரா, உஸ்மே ஜெய்சன் ஆச்சாரிய தேவ் கி தாத்பரிய விரத்தி நாமக் டிகா கே ஊபர் 320வீ காதா பர் பூஜ்ய குருதேவ் ஸ்ரீ கா அபூத்பூர்வ பிரவச்சன். பூரே பிரவச்சன் கே அந்தர் மே யே பாத் ஸ்பஷ்ட ஹோதி ஹை கி திரவியார்த்திக் நய கா ஜோ விஷய ஹை, யானி கி சுத்த நய கா விஷய பரம் பாரிணாமிக் பாவ மாத்ர ஜோ வஸ்து ஹை, வஹி சம்யக் ஜ்ஞான ஔர் சம்யக் தர்சன் கா விஷய ஹை. பாக்கி ஜோ பர்யாய நய கா விஷய ஹை, ஜீவத்வ பவ்யத்வ ஔர் அபவ்யத்வ, யே அசுத்த நய கா விஷய ஹை, சுத்த நய கா விஷய நய ஹை. அப்பன் நே அநாதி கால சே இஸ் அசுத்த நய கோ விஷய பனாயா, அசுத நய கே விஷயமே அப்னாபன் கியா, யானி கி பர்யாய கே அந்தர் மே அப்னாபன் கியா தோ வோ பர்யாய திருஷ்டி பனி ரஹி. சுத நய கா விஷய பரம் பாரிணாமிக் பாவ மாத்ர ஜோ வஸ்து ஹை, ஜோ பந்த மோக்ஷ சே ரஹித ஹை, ஐசா பரம் பாவ, ஐசா பரமாத்ம பாவ, ஐசா ஜாயக் பாவ ஜோ ஹை, உஸ்கி திருஷ்டி நை ஹுயி, தோ உஸ்கி திருஷ்டி கா நாம் சம்யக் தர்சன் சம்யக் ஜ்ஞான ஹை. யே உபாய புஜ்ய குருதேவ் ஸ்ரீ நே பூரே பிரவச்சன் மே பத்லாயா. பஹுத் அத்புத் பாத் ஹை. பாத் தஸ் பிராண சே ஜீவ் நை ஜீதா ஹை, பாஞ்ச் இந்திரிய மன் வச்சன் காயா ஆயு ஔர் சுவாசோஸ்வாஸ், யே ஆத்மா கா கோய் ஸ்வரூப் ஹி நை ஹை. பவ்யத்வ ஔர் அபவ்யத்வ ஏ பர்யாய கி பரிஸ்தி ஹை, திரவியமே உஸ்கோ குச் பி லெனா தேனா நை ஹை. ஜீவ் பவ்ய ஹோ யா அபவ்ய, ஜீவ் தோ அநாதி அனந்த சுத்த ஹி ஹோதா ஹை. அபவ்ய ஜீவ் கா பி பரமாத்ம தத்துவ ஜோ ஹோ தோ வைசா கா வைசா ஹி ஹோதா ஹை. தோ அப்பன் சித்தோ கி நகரி மே ஜஹா பே 24 கண்டா மே சித் ஔர் தூ சித், யே பாத் ஸ்வயம் சஞ்சாலித ஹை. யே விகல்ப இஸ் தரா பே பாவ ரக்கே ஔர் அந்தரங் கே அந்தர் மே சித் தூ சித், ஐசா பாவ சஹஜ மாத்ர மே உத்பன் ஹோ ஜாய், ஐசி பவித்ர பூமி ஜின்கே கண கண சே சம் ஸ்ரேணிய அனந்த அனந்த சித் பகவான் விராஜ்மான், ஏக் ஏக் கண சே அனந்த அனந்த சித் பகவான் விராஜ்மான், ஔர் யஹா பர் ஆகர் மே சித், இஸ்கே அலாவா அந்தரங் சே கோய் பாவி ஹி உத்பன் ந ஹோ, ஐசி யே பவித்ர நிர்வாண பூமி. இஸ் நிர்வாண பூமி மே ஆகர் ஜீவ் கோ யே பாத் ஆனா சாஹியே கி மே தோ ஸ்வபாவ சே ஹி சுத்த ஹூம், ஸ்வபாவ சே ஹி நிர்விகல்ப ஹூம், ஸ்வபாவ சே ஹி உதாசீன் ஹூம். ஜோ 306 சே 308 தாத்பரிய ஜெய்சன் ஆச்சாரிய பகவான் கி டீகா ஆத்ம பாவனா கே ஊபர் பூஜ்ய குருதேவ் ஸ்ரீ கா பிரவச்சன் கே ஊபர் அப்பன் ஸ்வாத்யாய கர் ரஹே ஹை. பாத் பஹுத் ஹி மார்மிக் ஹை. சபி ஆத்மார்த்தியோ கோ, முமுக்ஷுவோ கோ, குருதேவ் கே சந்தானோ கோ,
इस बात पर आने योग्य है। कौन सी बात पर? कि सुधने का विषय जो है भगवान आत्मा वो मैं हूँ। यहाँ पर आया तो गुरुदेव के संतान सच्चे, क्योंकि गुरुदेव ने 45 वर्षों में एक ही बात सिद्ध की है कि तू भगवान है। अपन इस बात को भली भांति समझे, उसके लिए पूज्य गुरुदेव श्री ने जो गलत आदतें थी वो सबको छुड़ाई है। गलत आदतें क्या थी? कि पर्याय से वस्तु को देखने की आदत जो थी वो गलत आदत थी। उस पर्याय दर्शन से मिथ्या दर्शन चालू रहा, वो पर्याय की दृष्टि करता रहा, पर्याय को ताकता रहा, पर्याय में फेरफार करने का अभिप्राय करता रहा। तो उसके अंदर में क्या हुआ? पर्याय स्वभाव भी दृष्टि से गया और द्रव्य स्वभाव भी दृष्टि से गया। क्योंकि अभी गुरुदेव ने कहा पर्याय तो क्रमबद्ध, क्रमबद्ध पर्याय और कारण शुद्ध पर्याय, दो बात अंत में कही। तो ये क्रमबद्ध पर्याय तो जिस समय जो पर्याय होनी है उस समय वही पर्याय होती है। ये बात जिसको समझ में आती है उसको पर्याय का कर्तृत्व नहीं रहता है। जब पर्याय का कर्तृत्व नहीं रहता तो उसकी दृष्टि स्वभाव के ऊपर जाती है, तो कार्य होता परिणाम के अंदर। अब परिणाम के अंदर में कार्य शुद्ध हुआ तो कैसे हुआ? तो कारण शुद्ध की वजह से हुआ। अब कारण शुद्ध क्या है? तो कि जो पूरी त्रिकाली ध्रुव वस्तु है उसका शुद्ध वर्तमान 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 ऐसा जो कारण शुद्ध पर्याय, माने ध्रुव रहता हुआ पर्याय, परिणामता हुआ नहीं ध्रुव रहता हुआ ऐसा जो पर्याय है, उसके लक्ष्य से कार्य शुद्ध उत्पन्न होता है। अब एक कार्य हुआ उस अपेक्षा से कारण शुद्ध की बात हुई, लेकिन वास्तविकतया देखा जाए तो उस पर्याय ने द्रव्य को कारण बनाया। जिस वक्त पर्याय द्रव्य को कारण बनाती है उस समय भी जो अकारण रहता है, ऐसा जो परमात्म तत्व है वो मैं हूँ, इस बात को जिसकी गरिमा आ जाए, इस बात की जिसको महिमा आ जाए, वो कहीं पे रुक ही नहीं सकता। उन्हें परिणाम के अंदर में शुद्धता हो या अशुद्धता जिसको कोई अंतर नहीं पड़ता, ऐसे परिणाम से निष्प्रह होकर परिणाम मात्र से दृष्टि हटाकर द्रव्य के ऊपर जिसकी दृष्टि जाती है उसको सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान नियम से होता है। सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान के लिए उसने बहुत प्रयत्न किया, लेकिन सम्यक दर्शन और सम्यक ज्ञान तो द्रव्य दृष्टि का फल है और फल के लिए मेहनत नहीं होती, फल मुफ्त में होता है। आप पेड़ पे फल के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, तसु भर भी मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत होती है सिंचन में, बीज में, पानी, सूरज का ताप इत्यादि जो कुछ भी है वो पेड़ के मूल में लगता है, लेकिन पेड़ में फल तो अपने आप पकता है। ये सहज में पकने वाली व्यवस्था है, दर्शन ज्ञान वो सहज में पकने वाली व्यवस्था है, उसके लिए मेहनत नहीं हो सकती। तूने दर्शन ज्ञान के लिए मेहनत किया उसलिए वो मिथ्या दर्शन मिथ्या ज्ञान बना रहा, क्योंकि दृष्टि परिणाम के ऊपर बनी रही, जबकि दृष्टि होनी चाहिए अपरिणामी तत्व के ऊपर, परम पारिणामिक भाव के ऊपर। जहाँ परम पारिणामिक भाव के ऊपर दृष्टि गई तो दर्शन ज्ञान यूं ही प्रकट हो गया, सम्यक दर्शन। आज सुबह पूजा में भी आया, सम्यक देखना सम्यक जानना, सम्यक देखना हो सम्यक दर्शन, सम्यक जानना हो सम्यक ज्ञान। तो स्वभाव भाव रूप उसको रहना है, त्रिकाल भाव रूप मैं हूँ ऐसा विश्वास करना है। वो कैसे हो? तो इस 88 नंबर के प्रवचन में जो पूज्य गुरुदेव श्री के खुद के पसंदगी के खास 143 प्रवचन हुए थे उसी में का एक प्रवचन, अपन जो 320वीं गाथा के प्रवचन सुन रहे हैं वो भी गुरुदेव की पसंदगी के खास प्रवचन में से है। रे जो बात है ये भी गुरुदेव की पसंदगी का खास प्रवचन है। इसके अंदर में क्या कहते हैं? मैं उदासीन हूँ, 5 नंबर का प्रश्न एक कल आया था अपने 6 में, व्यक्त प्रति उदासीन हूँ आया था ना भाई। ऐसी चीज को समझने के लिए बापू बहुत आग्रह छोड़ना पड़ेगा। क्या कहा? ऐसी वस्तु को समझने के लिए, मैंने परम पारिणामिक भाव परमात्म तत्व को समझने के लिए बहुत सारे आग्रह छोड़ना पड़ेगा। कौन सा आग्रह? तो कहते हैं हमें जानिए छे, शास्त्रों जानिया, ये बदा अभिमान मुकवा जोइए। आग्रह छोड़ने की बात की उसमें, हम तो जानते हैं ना
शास्त्रों की सब बात हम जानते हैं, ये अभिप्राय को छोड़ना होगा, इस आग्रह को छोड़ना होगा। उसको लगता है शास्त्र पढ़ लिया तो हो गया पंडित। प्रभु, शास्त्र पढ़ने से तो जीव ज्ञानी होता है, शास्त्र की सारी बात हमें समझ में आती है, ये आग्रह है मिथ्या, ये छोड़ना होगा। यहाँ पर कहते हैं कि उदासीनो हम, पाठ कैसा है, उदासीनो हम, इसका अर्थ करिया, अर्थ किया, मैं उदासीन हूँ, मैं भगवान आत्मा उदासीन हूँ, मेरा आसन ध्रुव में है, मेरी बैठक ध्रुव में है, पर से तो उदास हूँ लेकिन पर्याय से भी मैं उदास हूँ, ऐसा मार्ग वितराग का सुनने को मिले नहीं। प्रभु क्या करे, कहाँ जाना उसे, क्या कहा, उदासीन हो हम मने, उदासीन का अर्थ क्या किया, मैं उदासीन हूँ, मैं उदासीन हूँ मने मैं भगवान आत्मा उदासीन हूँ, मैं उदासीन हूँ मने मैं भगवान आत्मा उदासीन हूँ, किससे उदासीन हूँ, परिणाम मात्र से उदासीन हूँ। कौन से परिणाम, क्योंकि प्रश्न मत पूछो, मैं परिणाम मात्र से उदासीन हूँ, चाहे अशुद्ध परिणाम हो चाहे शुद्ध परिणाम, मैं परिणाम मात्र से उदासीन हूँ, क्योंकि मेरा आसन कहाँ पर, उदासीन, उत आसीन, उत माने उत्कृष्ट और आसीन माने बैठना, मेरा आसन तो उत्कृष्ट आसन है, वो कौन सा आसन है, तो कहते मेरे आसन तो ध्रुव में है, माने उदासीन माने उदास हो जाना, उसका नाम उदासीन नहीं, उदासीन गुरुदेव उसका अर्थ करते उत वत्ता आसीन, उत माने उत्कृष्ट और आसीन माने बैठना, तो ध्रुव के अंदर में बैठना वो उदासीनता है। आज तक प्रभु तो ध्रुव में नहीं बैठा, मेरा आसन ध्रुव में है, मेरी बैठक ध्रुव में है, मेरा बैठने का स्थान ध्रुव परमात्मा है, और किसी जगह पर मैं नहीं बैठता। पर से तो उदासीन हूं लेकिन पर्याय से भी मैं उदास हूं, मैं पर्याय की ओर नहीं ताकता, पर्याय की ओर नहीं देखता, पर्याय के प्रति भी मैं उदासीन, पर से तो उदासीन हुई हूं। ज्ञानी उदासीन होते हैं, कैसे उदासीन होते हैं, गुरुदेव श्री एक दृष्टांत दिया करते थे, गुरुदेव की जीवन के अंदर में देखा हुआ सच्चा प्रसंग था जूनागढ़ का। जूनागढ़ के अंदर में एक परिवार रहता था, माता पिता और पुत्र तीन जन, और जो पिता थे उसको बचपन से दोनों टाइम चूरमे का लड्डू खाने की आदत थी, चूरमा के लड्डू के अलावा वो कुछ खा ही नहीं सकते, हजम नहीं होता उसको, बस खाए तो चूरमा का लड्डू दोनों बार। और उनका जो बेटा था वो 24 साल का था, कुछ एक्सीडेंट हुआ और एक्सीडेंट के अंदर में पुत्र मर गया, एक का एक पुत्र था मर गया, माँ बाप दोनों ही बहुत दुखी, अंतिम संस्कार करके आए, भोजन के लिए बैठे, माँ ने चूरमा का लड्डू परोसे, पिता ने गुस्सा करके थाली पकड़ के फेंक दिया, तेरा माथा खराब है, एक का एक पुत्र चला गया और तू चूरमा का लड्डू खिला रही है। तो माँ बोलती है कि आप सुनो जरा शांति से, कल तक तो मेरे दो आधार थे, आप भी थे और बेटा भी था, आज तो आप एक ही आधार हो, और चूरमे के लड्डू के अलावा यदि आप कुछ भी खाओगे तो आपको हजम नहीं होगा, और हजम नहीं होगा तो आपको कुछ हो जाएगा तो मेरा क्या होगा, तो अब मेरा ख्याल करके भी आप चूरमा का लड्डू खा लो। तो सोचता है बात तो सही है, मेरे को तो चूरमा के लड्डू के अलावा और कुछ हजम ही नहीं होना, अब वो चूरमा का लड्डू खा रहा है, जब कल पिता जिंदा थे तब चूरमा का लड्डू खा रहा था, पुत्र जिंदा थे और चूरमा का लड्डू खा रहे थे, आज पुत्र नहीं है और चूरमा का लड्डू खा रहा है, कितना रस है उसको उसमें। ज्ञानी धर्मात्मा परिणाम के अंदर में देखे जाते हैं, वो ऐसे ही उदास होते हैं, वो लड्डू खाते दिखे जाते हैं लेकिन वैसे ही उदास होते हैं जैसे उसका पुत्र मर गया हो, परिणाम मात्र से जो मर गए हैं, परिणाम मात्र का कोई आग्रह जिसको नहीं रहा, परिणाम मात्र की कोई दृष्टि नहीं रही, एक बार द्रव्य दृष्टि हुई और दृष्टि द्रव्य से ऊपर से खिसकती नहीं है, सदुपयोग भले ही नहीं हो लेकिन परिणति स्वभाव को एक समय के लिए भी छोड़ती नहीं है, निंद के अंदर में भी उनका ज्ञान जागृत है, वो ज्ञायक को नहीं छोड़ता, सतत धारावाही ज्ञायक के ऊपर दृष्टि बनी रही है, वो परिणाम से उदासीन है, ये बात कहते हैं, मैं भगवान आत्मा उदासीन हूँ, मेरा आसन ध्रुव में है, मेरी बैठक ध्रुव में है,
देखिए कितनी अद्भुत बात गुरुदेव श्री कर रहे हैं कि ज्ञानी कैसे होते हैं और जिसको ज्ञानी बनना है उसकी दृष्टि कैसी होनी चाहिए। नहीं हुआ अभी ज्ञानी, लेकिन दृष्टि के अंदर में, अभिप्राय के अंदर में तो वो होना चाहिए जो ज्ञानी के अभिप्राय के अंदर में है। अज्ञानी का अभिप्राय ज्ञानी जैसा जब अभिप्राय होता है तब वो ज्ञानी होता है, उसके अभिप्राय के अंदर में कोई अंतर नहीं होना चाहिए। मैं परमात्मा तत्व, मेरा आसन ध्रुव है, मेरी बैठक ध्रुव है, मैं ध्रुव हूँ, ऐसा अभिप्राय जब होता है तब वो अज्ञानी ज्ञानी बन जाता है। ये बात अलग है कि ज्ञानी को स्वसंवेदन ज्ञान है, आनंद का वेदन है, आत्मार्थी को आनंद का वेदन नहीं है, लेकिन भावना दृष्टि अभिप्राय तो सब एक शुद्धात्म तत्व मैं हूँ ऐसा ही रहता है, उसके अलावा कुछ नहीं बचता। उसके ज्ञान श्रद्धान के अंदर में परमात्मा तत्व के अलावा कुछ दिखता नहीं है। पर से तो उदास हूँ लेकिन पर्याय से भी मैं उदास हूँ, ऐसा वितराग का मार्ग सुनने को मिला नहीं प्रभु, क्या करे कहाँ जाना। अरे रे उनके दुख के दिवस गए भाई, अनंत अनंत दुख के दिन गए उनके अनंत, जिनके दुख को जो उसने सहन किया उस दुख को देखने वाले की आंख में से आंसू की धारा चली, ऐसा दुख सहन किया लेकिन यहाँ पर भूल गए। गुरुदेव के माड़ो यहाँ पे भूल गया, ये मिथ्यात्व को लेकर है। मिथ्यात्व जैसा पाप नहीं, मिथ्यात्व जैसा आश्रव नहीं, मिथ्यात्व जैसा कोई अधर्म नहीं, उसको ये तोड़ने की बात है यार। मिथ्यात्व जैसा कोई आश्रव नहीं, मिथ्यात्व जैसा कोई पाप नहीं, मिथ्यात्व जैसा कोई अधर्म नहीं, ये क्यों भूल जाता? मिथ्यात्व के कारण सब भूल जाता, अपने ऊपर बीती हुई बात भी वो भूल जाता मिथ्यात्व के कारण, क्योंकि परिणाम के अंदर में इतना एकत्व है, इतना अहम है, इतना अपनापना है कि वो द्रव्य को देखता ही नहीं, द्रव्य की बात सुनता ही नहीं, और यदि वो बात सामने आ जाए तो निश्चय की बात करके धुतकारता है। जो गुरुदेव के साथ में हुआ, गुरुदेव की बात सुनकर लोग कहते थे ये तो खाली निश्चय, सोनगढ़ में एकांत एकांत एकांत, गुरुदेव के हाँ बापू एकांत है, ओ परम एकांत है, सत्यार्थ एकांत है, सम्यक एकांत है, साचू एकांत है, अने तने वात न बेसे तो मैं तो पादर मां बैठा छे बापू, तारे जे करवू ए करी ले। तो पश्चिम ना एक खूणा मां खूणे पादर मां बैठा छे। गुरुदेव श्री इतने निर्भीक थे, इतने निसंदेह, इतने निर्भय थे, किसी जिसने अपने आत्मा को देख लिया उसको किसकी परवाह होती है, जगत माने न माने उससे क्या लेना देना। उसलिए जब सबसे पहले स्टार ऑफ इंडिया के मकान में गुरुदेव श्री रहते थे और रामजी बापू जी खिमचंद भाई वगैरह ने तय किया कि अपने को यहाँ पे एक ठो प्लॉट लेना है, और स्वाध्याय मंदिर वाला प्लॉट जब लिया गया तो गुरुदेव श्री को दिखाने के लिए ले गए, साहब देखो आपने आ प्लॉट लेवानो छे, नहीं स्वाध्याय मंदिर ने आपनु रहेवानु स्थान अहीं बनावानु छे। कांजीए कोईने समझावानो ठेको नहीं लीधो, अमारा माटे तमे काई ना बनावशो, अमे तो अमारू हित करवा निकला छीए, गमे त्यारे काई पण छोड़ीने निकली जईए। ए जिनका अंतरंग अभिप्राय था, अब जगत का पुण्य बाकी था। गुरुदेव श्री अपने कमरे में कभी बैठे बैठे अकेले हो और किसी के साथ कोई बात चलती हो तो आँख में आंसू की धारा बहने लगती थी, और ये कहते थे कि हमें ये गरीब देश में क्या आवी चेड़ा, अध्यात्म गरीब माने अध्यात्मती गरीब देश में क्या आवी चेड़ा, हमें तो सिमंदर परमात्मा पासे हता, कुंदकुन आचार्य भगवान ना दर्शन करता हता, गणधर परमात्मा ना दर्शन करता हता, ये भगवान नी वाणी छोड़ी ने आ गरीब देश में क्या आवी चेड़ा। और गुरुदेव की आँख में से गरम गरम आंसू बहते थे। तो किसी ने कहा साहब जितना रोना हो उतना रो लो, आप हमारे पुण्य इतने बाकी थे तो आपको भरत क्षेत्र में आना ही पड़े, और आप नहीं आना चाहते थे तो सिमंदर परमात्मा ने आपको भेज दिया, ये हमारे पुण्य थे, क्योंकि आज हमारे सबकी हुनर पक चुकी थी, आप नहीं आते तो भगवान आत्मा की बात हमें कौन सुनाता, तो आज हमारे पुण्योदय के कारण
पवित्र वस्तु को बतलाने के लिए पूज्य गुरुदेव श्री महाविदेह से भरत क्षेत्र में आए। आज अपना ये पवित्र फर्ज बनता है कि जिस मिथ्यात्व को तोड़ने की बात वो बतलाते हैं उसको अपन आत्मसात करें, इस बात को भली भांति समझें, पूरा प्रवचन के विस्तार में से प्रयोजन भूत आवे उसको स्वीकार करें और जानने के विषय को जानने का विषय कहकर छोड़ दें। जितना भी व्यवहार नहीं का विषय आता है वो जानने की बात होती है, जितना भी शुद्ध नहीं का विषय की बात आती है वो आदर करने की, सत्कार करने की, सम्मान करने की, अपनाने की बात होती है। तो शुद्ध नहीं का विषय भगवान आत्मा है, वो बात को अपना ले, नए पक्ष को छोड़ दे, स्वभाव में आ जाए तो अनुभूति हो जाएगी। बस इसमें कोई आटे देखिए, स्वयंभू रमण समुद्र के अंदर में असंख्यात जलचर प्राणी सम्यक दृष्टि नहीं पंचम गुणस्थान वर्ती है, असंख्यात। अब कैसे हैं, कौन सा शास्त्र उसके पास है, कौन सा उपदेश उसके पास है, सिर्फ भाव भाषण है उसके पास, यह मैं अनुभूति हो जाती। तो अनुभूति के लिए तो मैं परमात्मा तत्व इतनी बात पर्याप्त है। इसका अर्थ है नहीं कि अपने स्वाध्याय न करें, बात का कहीं पे भी अर्थ का अनर्थ ना करें, बात तो यह है कि वस्तु स्वभाव को पकड़ना है, वस्तु स्वभाव को समझना है, उसको दृष्टि में लेना, उसको लक्ष्य में लेना, ये अपना परम कर्तव्य है। आज गुरुदेव ने ऐसी संपत्ति हमारे लिए छोड़ के गए, विरासत के अंदर में भगवान आत्मा की महासंपत्ति छोड़ के गए, उसको हम लोग साथ में बैठ के गुरुदेव कहते हैं ना, गाय जम वागोड़े हम वागोड़े हैं, प्रभु ये अपना काम है। क्या कहते देखिए, उदासीनो अहम उद्वत्ता आसीन, मेरी बैठक तो ध्रुव पर है, कहते हैं मैं पर्याय से उदास हूँ, मेरी बैठक पर्याय में नहीं है। ये मनुष्य नहीं कहते कि हमें फलाना सारा अच्छे अच्छे लोग के साथ बैठक में हम बैठते हैं, कहते हैं ना लोक में बड़े बड़े लोगों के बैठक के अंदर में हम बैठते हैं, हम साधारण लोग के साथ नहीं बैठते हैं। यहाँ कहते हैं प्रभु अंदर पूर्णानंद का नाथ प्रभु एतिया हमारी, वहाँ पर मेरी बैठक है, मेरा अस्तित्व तो इतना ही है, तेटलू तेज छे, इसके बाहर मेरा अस्तित्व नहीं है, परमात्मा तत्व वही मेरा अस्तित्व है, वही मेरा होनेपना है, वही मेरी बैठक है, वहीं पर मैं बसता हूँ, बस वही मेरी अस्थि है, वही मेरी बस्ती है, इसके बाहर मैं नहीं बसता, इसके बाहर मैं नहीं रहता। देखिए कहाँ, मेरा अस्तित्व इतना वही है, बाकी पर्याय से भी तो मैं उदासीन हूँ, बहुत काम। कितनी मंगल बात, कितनी अभूतपूर्व बात, कितनी अल्प बात, कितनी छोटी सी बात, पर से उदासीन, पर्याय से उदासीन, मेरी बैठक ध्रुव में, मेरी बैठक भगवान आत्मा में। हम बड़े लोगों के साथ बैठते हैं और लोग साधारण लोग के साथ नहीं बैठते, ये महान प्रभु के साथ हम बैठते हैं, पर्याय में हम नहीं बैठते हैं। ऐसी जिसकी दृष्टि हो उसको परमात्मा का दर्शन यूं ही हो जाता है। पूरे शास्त्र को पढ़कर बंध का नाश करने के लिए करना तो यह है, सारे के सारे शास्त्र पढ़कर बंध का नाश करने के लिए क्या करना होगा, तो कि यह करना होगा, क्या करना होगा, परमात्मा में आसन बैठाना होगा, ध्रुव में आसन बैठाना होगा, बस इतना करना होगा, इसके अलावा कुछ नहीं करना, क्योंकि इसके अलावा कुछ कर ही नहीं सकता। अब दो तरफ से देखें, एक तरफ पर्याय से, एक तरफ द्रव्य से। पर्याय के अंदर में कुछ करने की गुंजाइश है, क्योंकि पर्याय एक समय का सत है, एक समय का सत्य माने वो क्षणिक चक्रवर्ती है, और क्षणिक चक्रवर्ती को क्षणिक चक्रवर्ती बने रहने के लिए और कौन सा चक्रवर्ती चाहिए, एक चक्रवर्ती को चक्रवर्ती बने रहने के लिए दूसरा कोई चक्रवर्ती चाहिए, तो पर्याय एक समय का क्षणिक चक्रवर्ती है, उसको अपने अस्तित्व के लिए, अपने परिणमन के लिए तत्समय की योग्यता के मुताबिक वो परिणमित हो जाती है, उसको किसी की अपेक्षा नहीं, एक समय का निरपेक्ष सत है। ऐसा नहीं द्रव्य निरपेक्ष सत, द्रव्य तो है निरपेक्ष सत, त्रिकाल निरपेक्ष सत, लेकिन पर्याय क्षणिक निरपेक्ष सत है, उस परिणाम को परिणमने के लिए किसी की आवश्यकता नहीं, किसी का आधार नहीं, किसी का अवलंबन नहीं, तब उसको निरपेक्ष सत कहा जाता है। तो पर्याय तो क्रमबद्ध होती है, होने योग्य होती है, जिस समय होनी है, जैसी होनी है उस समय वैसी ही होती है, उसको कोई आगे पीछे नहीं कर सकता।
ये तो हो गया पर्याय स्वभाव। आप चाहो तो कुछ नहीं कर सकते, नहीं चाहो तो कुछ नहीं कर सकते। तो बेहतर तो है कि उसके स्वभाव को स्वीकार के वहाँ से दृष्टि हटा ले, अपनी बैठक उठा दे वहाँ से। और एक तरफ द्रव्य स्वभाव, अपने स्वभाव से संपूर्ण सत्य, संपूर्ण त्रिकाल परिपूर्ण, त्रिकाल नित्य, त्रिकाल आक्रम एक रूप, उसके अंदर में क्या करना है? जो स्वभाव से भगवान है उसमें क्या करना है? न परिणाम में कुछ करना है, न द्रव्य में कुछ करना है, मात्र द्रव्य में अहम करना है, एकत्व करना है, ध्रुव में अपना आसन बिठाना है कि मेरा आसन तो ध्रुव में है, मैं परम पारिणामिक भाव में यह बैठा, बस इतना मेरा अस्तित्व, इतना मेरा होनेपना, इसके बाहर मैं नहीं हूँ। वही बात कहते हैं, दूसरे को समझाने को आए या ना आए उसका कुछ भी विशेषता नहीं है उसमें। मैं उदासीन हूँ, यह संस्कृत में अंतिम शब्द है ना, ऐसा निर्विकल्पो अहम उदासीनो अहम, ऐसा शब्द है ना, लेकिन उसका अर्थ यह रित होता है कि मैं निज निरंजन सुधात्मा, मैं निज निरंजन सुधात्मा, मैं निज निरंजन, मेरे जो अंजन बिना का सुधात्मा, मेल बिना का, मेरे नाथ को कोई आवरण नहीं है, मेरा जो भगवान त्रिकाली ध्रुव परमात्मा, मेरा जो नाथ है उसको कोई आवरण नहीं है। कौन सा आवरण नहीं है? उदय उपसम सहुपसम साहिक, कोई आवरण मेरे त्रिकाल परम पारिणामिक भाव को नहीं है। आज कहा गुरुदेव ने, साहिक भाव केवल ज्ञान क्या है, व्यवहार नहीं का विषय कहा, केवल ज्ञान को व्यवहार नहीं का विषय कहा। प्रभु अपन कौन सी दुनिया में बसते हैं अपन को पता ही नहीं है। आज गुरुदेव श्री अपने को कहाँ ले जाते हैं, विश्व में जिस परिणाम के लिए जगत लालायित होता है, कहता है प्रभु वो तो ज्ञान की एक समय की पर्याय है, तेरा ज्ञान का सामर्थ्य। एक बार 5-7 बच्चे लोग गुरुदेव के पास बैठे हुए थे तो ज्ञान का सामर्थ्य गुरुदेव श्री समझा रहे थे। देखिए, ये जो दोपहर में 1.25 घंटा टाइम होता था गुरुदेव श्री का बच्चे लोगों के साथ में, एक अद्भुत समय होता था जब गुरुदेव श्री भी बच्चे लोग को काली घली भाषा में समझ में आवे ऐसी बातें करते थे। तो एक बार कहा कि ज्ञान का सामर्थ्य कितना, तो क्यों वो सर्वार सिद्धि के देव होते ना, सर्वार सिद्धि के देव, उसका आयुष्य कितना, 33 सागरोपम का आयुष्य, और सब के सब सर्वार सिद्धि के देव सम्यक दृष्टि होते हैं, सब के सब जीव एकावतारी होते हैं, वहाँ से आयुष्य पूर्ण करके मनुष्य होकर मोक्ष में चले जाते हैं। और वो 33 सागरोपम तक क्या करते, तो बोलते दो क्रिया करते हैं, एक तो आत्मा की अनुभूति करते हैं, और जब अनुभूति में से बाहर आ जाए तो तत्व की चर्चा करते हैं, ये दो के अलावा तीसरी क्रिया नहीं करते। अब 33 सागरोपम जो तत्व की चर्चा करते हैं, बोला गुरुदेव देवों का ऐसा होता है, एक बात दूसरी बार रिपीट नहीं होती, और यदि 33 सागरोपम में उसने जितनी तत्वों की चर्चा की है उसको एक जगह एकत्रित की जाए तो ज्ञान गुण के एक समय की पर्याय की ताकत से वो वर्णन कम है। क्या कहा, 33 सागरोपम जिस आत्म तत्व की उन्होंने चर्चा की उसको एक जगह पे संग्रह किया जाए तो वो चर्चा के अंदर में आत्मा की जितनी बात आई वो ज्ञान गुण के एक समय की पर्याय की केवल ज्ञान की जो ताकत है उससे वो वर्णन कम होता है। ऐसी तो एक समय की पर्याय की ताकत, ऐसी अनंत पर्यायों का पिंड एक ज्ञान गुण, और ऐसा अनंत गुणों का पिंड एक ज्ञायक आत्मा, और वो मैं ऐसा समझ में आवे और उसकी महिमा ना आवे, उछल पड़े कूद पड़े, अरे ऐसा परमात्मा तत्व में, मैंने सर्वार सिद्धि के देव 33 सागरों में जिस एक पर्याय की चर्चा नहीं कर सकते, ऐसा भगवान आत्मा मैं हूं बात सुने और रोम रोम पुलकित न हो जाए, प्रभु ये कैसे हो सकता है। तो ये बात कहते हैं, दूसरे को समझाने आए या ना आए उसके कोई विशेषता नहीं है। मैं उदासीन हूँ, मैं निज निरंजन सुधात्मा, मैं निज निरंजन, मेरा ये अंजन बिना का सुधात्मा, मेल बिना का,
मेरे का मैंने क्या, मेरे नाथ को आवरण नहीं है, ये सावरण नहीं है, कर्मकृत भाव नहीं है, कर्म की सापेक्षता नहीं है, कर्म के उदय की, कर्म के अनुदय की या कर्म के अभाव की सापेक्षता मेरे भगवान आत्मा को नहीं है। तो चार भाव को कर्मकृत कहा और ज्ञायक भाव को सहज भाव कहा, अकृत्रिम भाव कहा, परिपूर्ण भाव कहा। प्रभु एक बार अपने भगवान आत्मा की बात सुन, नाथ सुन, कैसा महामहिम परमात्मा है, तूने इस बात को कभी सोचा ही नहीं। जे पद सर्वज्ञ दीठो ज्ञान मां कही सक्या नहीं श्री भगवान जो, ते पद ने अन्य वाणी तो शू कहे, मात्र अनुभव गोचर रहू ते ज्ञान जो। उन्हें तीर्थंकर परमात्मा ने जिस पद को, जिस आत्म तत्व को अपने ज्ञान में जाना, सर्वांगी जाना, प्रदेश प्रदेश से जाना, प्रत्यक्ष जाना, वो तीर्थंकर परमात्मा भी अपनी ओम ध्वनि में इस भगवान आत्मा को कह न सके। अब तीर्थंकर परमात्मा जो कह न सके वहाँ अन्य वाणी तो क्या कहे, मात्र अनुभव गोचर रहे होते ज्ञान जो। तो गुरुदेव कहते थे आत्मा कैसो केवो छे खबर छे भाई, तो कि घी छे ने घी, घी अपने मोढ़ा में मूकी ने तेनो स्वाद केवो, कोई कुछ बोल नहीं सकता। क्या बताओ घी का स्वाद कैसा होता है, आप अनुभव करते हो, घी का स्वाद बताओ। लेकिन साहब वो बोला नहीं जा सकता, कहा नहीं जा सकता। घी जड़ पदार्थ, उसको रसेंद्रिय स्वाद में ले और वो रसेंद्रिय उस घी का स्वाद का वर्णन ना कर सके। अरे भगवान आत्मा का तो वाणी अनुभव ही नहीं करती। अब जो उसकी अनुभव नहीं करती वो भगवान आत्मा की क्या व्याख्या करेगा। फिर भी तीर्थंकर परमात्मा ने जैसा देखा आत्मा ऐसा उनकी ओम ध्वनि में आया, गणधरों की परंपरा में गुरुदेव तक हमारे पास पहुंचा, इस बात की महिमा आवे और वो रोम रोम पुलकित हो जाए, आँख में से गरम गरम आंसू बहने लगे, ऐसा ना हो तो आश्चर्य है प्रभु। वो छोड़ी बोलती थी ना धनपाल भाई की, नरेंद्र की 5 साल की छोड़ी, क्या बोलती थी, कनक ने काट ना हो एम हंस हंस कर बोलती थी। 5 वर्ष की बच्ची, बहन का सूत्र है ना, कनक ने काट न होई, उनके पिताजी के सामने देखकर बोलती थी, सुना ने काट न होई, अग्नि ने उदय न होई, अग्नि में झीणी धोड़ी उदय होती है ना, वो धूप में सड़सड़ाहट होकर मर जाती, मैंने धूप जहाँ लगे उदय को हुई को तो सीधी बाहर निकलती है, सड़सड़ाहट मर जाती है, नजर से देखा हुआ है सब कुछ, अग्नि को उदय नहीं होती। एम भगवान आत्मा ना शुद्ध स्वरूप में, शुद्ध स्वरूप को आवरण ना हो, जैसे कनक को यानी सोने को काट नहीं लगता, उदय को अग्नि को उदय नहीं होती, इस तरह से भगवान आत्मा को शुद्ध स्वरूप को, शुद्ध स्वरूप को आवरण नहीं होता। हाँ जी, दीमक दीमक दीमक, उसका अर्थ क्या, शुद्ध स्वरूप में अशुद्धता नहीं होती, शुद्ध स्वरूप में उणप नहीं होती। बहन में आता है सुबह में बात चलती है, बहन दिक्रियो खुश खुश हो गई, सुबह पढ़ने के बाद में दोपहर में कितना कुछ लेके आए हैं और राजी राजी होकर, तो गुरुदेव बच्चे लोग को कुछ न कुछ भाग देते थे, लोग आके गुरुदेव को देके जाते थे, तो जब गुरुदेव की कोई अपूर्व बात आती थी तो कोई पेड़ा देके जाता था, कोई बादाम देके जाता था कि आप बच्चे लोग को बांट देना, तो बोलते सबको, जब बेन श्री की बात ऐसी चली तो सब खुश होकर बहुत कुछ देके गए। यहाँ तो कहते हैं निरंजन हूँ तो हूँ, अंजन बंजन मेल मेरे में नहीं है, ये तो आनंद घन प्रभु, अरे कैसे बैठे, सुनी नहीं कभी बात इसको, मैं निज निरंजन, अब हम तो निज निरंजन सुधात्मा, सम्यक श्रद्धान ज्ञान अनुष्ठान रूप निष्क्रिय रत्न त्रयात्मक निर्विकल्प समाधि के उत्पन्न वितराग सहजानंद रूप सुखानुभूति मात्र, ऐसा जिनका लक्षण ऐसा स्वसंवेदन ज्ञान का स्वसंवेदन हूँ, बिंब हूँ ऐसा लेना है। गजब की बात, भगवान आत्मा कैसा है तो कहते शुद्ध है, निरंजन है,
निज निरंजन है, मेल बिना का, आवरण बिना का, अशुद्धता बिना का, ऐसा जो भगवान आत्मा है वो स्वसंवेदन ज्ञान में आ सकता है और कहीं पे नहीं आ सकता। तो गुरुदेव श्री फिर स्व आत्मा की अनुभूति का फिर ऐसा स्पष्टीकरण करते थे कि आत्मा की अनुभूति का लक्षण स्वसंवेदन है। आत्मा की अनुभूति हुई पता कैसे चलता है? बोले स्वसंवेदन से पता चलता है। तो अनुभूति सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान के अंदर में आत्मा का रसास्वादन जो हुआ वो स्वसंवेदन उसका लक्षण है। तो किसी ने पूछा गुरुदेव को, साहब जीव का लक्षण? तो जीवनु लक्षण उपयोग छे, अनुभूतिनु लक्षण स्वसंवेदन छे, अने भगवान आत्मानु लक्षण परम पारिणामिक भाव छे। प्रमाण जीव का लक्षण उपयोग, अनुभूति का लक्षण स्वसंवेदन, और दृष्टि का विषय ऐसा भगवान आत्मा जो है उसका लक्षण अपरिणामी का लक्षण अपरिणामी परम पारिणामिक भाव उसका लक्षण है। ऐसी अद्भुत बात पूज्य गुरुदेव श्री कहा करते थे। इस सम्यक श्रद्धान के अंदर में भाषा तो देखो, देव गुरु शास्त्र की श्रद्धा पर्याय की श्रद्धा है वो बात नहीं की। बोला ऐसा कहते ना कि देवगुरु शास्त्र की भक्ति करो तो कल्याण हो। प्रभु देवगुरु शास्त्र तो परद्रव्य है, परद्रव्य की भक्ति तो राग है। इनकी आज्ञा आराधो तो आज्ञा तो यह है, ज्ञानी की आज्ञा आराधो तो आज्ञा तो यह है कि तू परमात्मा तत्व है। ज्ञानी की एक आज्ञा है और कोई आज्ञा बहुत ऐसा चला कि देवगुरु शास्त्र की ज्ञानी की आज्ञा आराधो तो आपका कल्याण हो जाएगा। आज्ञा आराधो माने वो जैसा वस्तु स्वरूप बतलाते हैं उस वस्तु स्वरूप को देखो, उस वस्तु स्वरूप को मानो, उस वस्तु स्वरूप को अहम करो तो गुरु की बात आपने सुनी ऐसा कहने में आता है, श्रीमद् जी में आता है। लोगों ने कहा ना ज्ञानी ज्ञानी की आज्ञा आराधनी है ना आज्ञा मानना, लेकिन मानना माने क्या? आज्ञा माननी उनकी, उनकी आज्ञा ज्ञानी की आज्ञा तो यह है कि तू ऐसा है ऐसा श्रद्धान कर, तू परमात्मा ऐसा श्रद्धान करो ज्ञानी की आज्ञा है, अनुभव कर ये ज्ञान की आज्ञा है, आत्म तत्व का अनुभव कर ये ज्ञानी की आज्ञा है, मेरे को मानना छोड़ दे ज्ञानी की आज्ञा है। गुरु कहते तू मेरे को छोड़ दे गुरु की आज्ञा है। अब गुरु कहे मेरे को छोड़ दे तो सही में नहीं छोड़ता हो। वो बाबूजी के जीवन में प्रसंग बना था ना, सोनगढ़ के अंदर में शिविर चल रही थी, तो बाबूजी बाकी सब विद्वान लोग सब कोई सोनगढ़ में थे। अब कोटा के अंदर में एक पुराना मूल दिगंबर मंदिर था और बाबूजी वहीं पे नियमित स्वाध्याय करवाते थे। वहाँ पे बहुत वर्षों से गुरुदेव का फोटो लगा हुआ था, गुरुदेव का फोटो लगा हुआ था वर्षों से। अब बाबूजी नहीं थे, सोनगढ़ थे बहुत दिन से, तो यहाँ पे मूल समाज को वो फोटो का विरोध करने का अवसर मिल गया। उन्होंने कहा फोटो उतार दो मंदिर में से। तो बाबूजी के पास में टेलीग्राम आया कि ऐसा हो गया क्या करें। तो बाबूजी ने जवाब दिया कि वो फोटो उतरना नहीं चाहिए और मैं आता हूँ। शिविर के अधबीच से बाबूजी निकल गए और निकल गए और कोटा आ गए। फिर वो दिगंबर समाज के जिन्होंने विरोध किया तो उन सबके साथ बैठे, बोले गुरुदेव का फोटो तो यहीं पे रहेगा। अरे फोटो तब उतर सकता कि आप पहले हमारे ऊपर से गुजर जाओ, हम सो गए यहाँ सो गए, आप हमारे ऊपर से गुजर जाओ, हम मरेंगे तो फोटो उतरेगा नहीं तो नहीं उतरेगा। तो किसी ने गुरुदेव को ये बात बताई कि साहब वो बाबू जी ने युगल जी साहब ने तो ऐसा कहा कि हम मरेंगे तब ये फोटो उतरेगा। तो गुरुदेव ने कहा एवं कहीं जरूर नहीं, फोटो उतार ही लेवाना, एम शू है यार। तो ये संदेश बाबूजी के पास में आया, गुरुदेव ने ऐसा कहा कि फोटो उतार लेना उसमें क्या कौन सी बड़ी बात है। बाबूजी ने कहा उसके लिए तो हम उसको गुरुदेव कहते हैं, गुरुदेव कहे कि हमारा फोटो रखो तो उसको हम गुरुदेव नहीं माने, और यदि हम गुरुदेव का फोटो उतार ले तो हम गुरुदेव के भक्त नहीं। ये दृष्टि होती है गुरु शिष्य की, गुरु कहे मेरा फोटो उतार दो, गुरु के उतर नहीं सकता ये फोटो, शिष्य कहता है। ऐसे थे हमारे बाबूजी। देखिए ज्ञानियों की दृष्टि अलौकिक होती है, विनय व्यवहार के अंदर में कोई कचास नहीं होती। द्रव्य की दृष्टि हो गई माने
आप देख लो बाबूजी का विनय, शायद विश्व के अंदर में आपको विनय कहीं पे वो नहीं मिला है, ऐसा विनय ऐसा सत्कार। मेरे को खुद को याद है, मैं 17 साल का था तो कोटा बाबूजी के घर गया, मैं रुका कोई पास के मंदिर के पास की धर्मशाला में, और धर्मशाला में रुका और प्रवचन बाबूजी का टाइम हो गया था, गया प्रवचन के अंदर में, प्रवचन के बीच में बाबूजी की नज़र मेरे के ऊपर गई, प्रवचन पूरा वैसा ही मेरे पास में आया, बिस्तर पोटला कहाँ रखा है वो जो धर्मशाला में, वो चिन्मय को बुलाया भाई के साथ जा और सब लेके घर आ जाए। बाबूजी यहाँ पे ठीक है, बोला क्या ठीक है, तू चाहता कि कलकत्ता जाके मैं धर्मशाला में ठहरूँ? वो और बोला इसकी पेनल्टी है कि वो धर्मशाला का जो एक दिन का भाड़ा होगा वो हम देंगे, तुमको नहीं देना है। चिन्मय को पैसा दिया, वहाँ से छुड़ा के मेरे को घर लेके आया। वो हम लोग 3 दिन घर पे साथ में रहे, और जब मैं जाने लगा तो खुद बस स्टैंड पे छोड़ने के लिए आया। अब इस पुरुष का विनय की चर्चा क्या करें, जो आत्मज्ञानी होता है वो परम विनयी होता है, परम विवेकी होता है, उसका वात्सल्य के तोड़ दुनिया में नहीं मिल सकता। आज बहन श्री को देखे, बहन को देखे, बाबूजी को देखे, ये सब का वात्सल्य कितना, विश्व के अंदर में आपको ऐसा वात्सल्य कहीं देखने नहीं मिले। तो अपन इस युग के अंदर में जन्मे अपना परम सौभाग्य, इस बात को भली भांति समझे। जगत के प्रयोजनभूत जो विषय समझे जाते हैं, धन व्यापार आदि, उसको अप्रयोजनभूत समझे, करना पड़ता है करे वो अलग बात, लेकिन उसके अंदर में रस और रुचि नहीं हो, उसके प्रति परिणाम के प्रति कार्य के प्रति उदासीनता हो, वो स्वभाव के प्रति अत्यंत उत्साह हो। जब आत्मा की बात, भाई साहब हम जब छोटे थे तब कलकत्ता से सोनगढ़ जाते थे तो 3 रात की मुसाफरी थी, और उस समय तो न प्लेनों की व्यवस्था, ट्रेन के अंदर में गद्दी वाले ट्रेन भी नहीं थी, वो लकड़ी के पटिया वाली ट्रेन थी, बिस्तर लेके जाना पड़ता था। तो बेंसरी बहन ने कहा कि एक बार मेरे को सिर्फ 7 दिन के लिए सोनगढ़ जाना हुआ, तो दोनों बहनों के पास में जाके मैंने अपना अफसोस व्यक्त किया कि हर एक बार तो 3 महीना रहता हूँ, इस बार 7 दिन रहना हुआ। बोला 3 दिन जाने का, 3 दिन आने का, और यदि 1 दिन सोनगढ़ रहने के लिए मिले तो भी ये 6 दिन की मुसाफरी सबसे बढ़िया है। ये दृष्टिकोण था ज्ञानियों का कि एक बार भी गुरुदेव का मुख देखने को मिल जाए, एक बार भी गुरुदेव की वाणी सुनने के लिए मिल जाए उस दिन, उसके लिए 6 दिन की मुसाफरी सही है। अपन इसकी कीमत नहीं समझते, इसकी की कीमत है, क्या वस्तु है, क्या वस्तु को समझाने का विधान ज्ञानियों ने बतलाया, कितनी करुणा, निष्कारण करुणा थी उसके हृदय में कि तू कैसे भी करके मेरे गुरु के पास आ, उसकी बात सुन, उसी में तेरा कल्याण है, और कोई जगह कल्याण नहीं है। तो ये बात करते हैं कि ज्ञानी की आज्ञा क्या है, मेरे को भी मानना छोड़ दे और तेरी पर्याय जितना मैं हूं इतना भी मानना छोड़ दे, ऐसी ज्ञानी की आज्ञा है। मेरे से तेरा हित होगा ये मानना छोड़ दे, और ये पर्याय जितना तू है ऐसा भी मानना छोड़ दे, ऐसी ज्ञानी की आज्ञा। समझ में आया कुछ? निरंजन सुधात्मा, इनका सम्यक श्रद्धान, उनका सच्चा श्रद्धान, किसका सच्चा श्रद्धान? निरंजन सुधात्मा का सच्चा श्रद्धान। अब सच्चा श्रद्धान माने क्या होता है? बहुत पुरुषार्थ, बहुत मेहनत, बहुत परिश्रम, बहुत एकांत, ऐसा नहीं होता। ये सब बीच में आने वाली परिस्थितियां है, लेकिन उसके ऊपर नजर नहीं होता, नजर होता एक सुधात्मा के ऊपर। सुगानी जी साहब कहते हैं कि अनुभव ज्ञान के पहले निश्चय नहीं का पक्ष आता है, अनुमान ज्ञान आता है, सब कुछ आता है, लेकिन नज़र तो एक सुधात्मा के ऊपर रहती है, अपरिणामी तत्व के ऊपर रहती है, कब आता और कब चला जाता पता भी नहीं चलता। ये तो जब उसका विश्लेषण होता है तब डिटेल्स में बात को समझाई जाती है, बाकी दृष्टि तो एक परमात्मा तत्व के ऊपर होती है। अपनी दृष्टि भी एकमात्र परमात्मा तत्व के ऊपर रहनी चाहिए, वो निरंजन तत्व का श्रद्धान है, वो शुद्धता का श्रद्धान है, वो सम्यक श्रद्धान है, वह सच्चा श्रद्धान। देखा, इनका जैसा स्वरूप है वैसा श्रद्धान, आवरण बिना की वस्तु है वैसा श्रद्धान, जैसा त्रिकाली उदासीन शुद्ध चैतन्य घन उनका श्रद्धान। माने एक ही शब्द के ऊपर कितना भार है, कितना वजन है, बात को समझे। श्रद्धान के अंदर में एक भगवान आत्मा होना चाहिए, और ज्ञान के अंदर में भी एक भगवान आत्मा होना चाहिए।
श्रद्धा में एक और ज्ञान में दो ऐसा नहीं होता। श्रद्धा में भी ज्ञायक और ज्ञान में भी ज्ञायक, दोनों उपयोग के अंदर में, दर्शन और ज्ञान उपयोग के अंदर में जब ज्ञायक बसता है, दोनों कंधे से कंधे मिलाकर स्वभाव की ओर जाते हैं, तब अनुभूति होती है। तब एक का श्रद्धा और दो का ज्ञान हो जाता है। अब दो का ज्ञान होने पर भी दृष्टि एक के ऊपर रहती है, दृष्टि ध्रुव के, ज्ञान दो का हुआ द्रव्य पर्याय, लेकिन दृष्टि ध्रुव के ऊपर, जहां दो के ऊपर दृष्टि गई वहां पे बाहर आ गया। श्रद्धा एक का, ज्ञान दो का, समय एक, ऐसी होती है आत्मा की अनुभूति। लेकिन उस अनुभूति के पीछे वो नहीं दौड़ता, वो स्वभाव के पीछे रहता है। यहां पर देव गुरु शास्त्र की श्रद्धा, छह द्रव्य की श्रद्धा, पर्याय की श्रद्धा, वो तो कोई बात ली नहीं है, नास्तिक की बात। देव गुरु की श्रद्धा, छह द्रव्य की श्रद्धा, पर्याय की श्रद्धा, कोई बात ली नहीं यहां पर, क्योंकि उसका श्रद्धा नहीं होता है, सबका ज्ञान होता है कि सच्चे देव है, हमारे सच्चे देव है, सच्चे गुरु है, सच्चे शास्त्र है, गुरुदेव हमारे परम उपकारी है, छिद्रव्य का स्वरूप ऐसा है, पर्याय की वस्तु व्यवस्था ऐसी है, ऐसा ज्ञान होता है, लेकिन श्रद्धा नहीं होता। श्रद्धा तो होता है एक सुधात्मा। देखिए क्या है, नास्तिक की बात इसमें है ही नहीं, पर की श्रद्धा आदि की बात न लेना, यह वस्तु जो है कैसी वस्तु है, निरंजन निराकार शुद्ध भगवान आत्मा, उनका श्रद्धान, उनका ज्ञान है। ज्ञान भी किसका और श्रद्धान भी किसका? ज्ञान देव गुरु शास्त्र का और श्रद्धान भगवान आत्मा का, ऐसा नहीं है। वो बात तो व्यवहार से, देव गुरु शास्त्र का ज्ञान की बात तो व्यवहार से, जब अंदर की तरफ चलता है, स्वभाव की तरफ चलता है, तब श्रद्धान भी भगवान आत्मा का और ज्ञान भी भगवान आत्मा का। देखिए, निरंजन निराकार शुद्ध भगवान आत्मा, उनका श्रद्धान, उनका ज्ञान, निज निरंजन शुद्धात्मा का ज्ञान, इनका नाम ज्ञान। शास्त्र का पढ़ना, वो कुछ करना, वो कोई ज्ञान नहीं, वो कुछ ज्ञान नहीं है प्रभु, वो तो इंद्रिय ज्ञान है। देखिए, जगत जहां पे रुकता है वहां वस्तु नहीं है, और ज्ञानी जो बात बतलाते हैं वैसा ही अक्सर सा वस्तु का स्वरूप है। अपन उस वस्तु को पकड़े, वहीं से पकड़े जहां से बताई गई है। एक ज्ञायक का श्रद्धान, एक ज्ञायक का ज्ञान, ज्ञान में भी ज्ञायक और श्रद्धान में भी ज्ञायक, ज्ञान में भी एकांत और श्रद्धान में भी एकांत। तो प्रश्न उठता, ज्ञान तो अनेकांत है, प्रभु सुन एक बार, गुरुदेव श्री ने ऐसा कहा, अनेकांत की चर्चा चली तो बोला, अनेकांत माने क्या? अस्थि नास्ति अनेकांत। तो अस्थि नास्ति अनेकांत के अंदर में अस्थि को बतलाना ना, नास्ति को बतलाना, तो कि नास्ति जो भगवान आत्मा में नहीं है उसको बतलाकर अस्थि को बतलाना है। अब अस्थि को बतलाना माने जो अस्थि पे है, तो अनेकांत में भी एकांत बतलाना है, और एकांत में भी अनेकांत बतलाना है। अब सम्यक एकांत, भगवान आत्मा परम पारिणामिक भाव सोमय, ऐसा सम्यक एकांत बतलाया, तो उसके अंदर में दूसरा सोमय नहीं, ऐसा अनेकांत आया कि नहीं आया? सम्यक एकांत में भी अनेकांत का ज्ञान होता है, और अनेकांत के अंदर में भी सम्यक एकांत को बतलाना। तो बात तो एक पर ही आना है, ज्ञान भी आत्मा का और श्रद्धान भी आत्मा का। और देखिए, एक बात अच्छी तरह से समझने योग्य है कि पंचाध्यायकर्ता ने ऐसा कहा कि ज्ञान स्वभाव से अभेद ग्राह्य है, ज्ञान भेद को ग्रहण ही नहीं करता, जो भेद को ग्रहण करता है सो मन है, मन के अंदर में भेद विकल्प होते हैं, ज्ञान के अंदर में हमेशा अभेद ही होता है। यहाँ तक कि जब अनुभूति होती है तब ज्ञान जानने वाला और ज्ञायक उसका ये ऐसा नहीं होता है। जानने वाला भी मैं, जानने में आता है वो भी मैं, और ज्ञाता भी मैं, ऐसा होता अनुभूति में। जानने वाले ज्ञान की पर्याय, जानने में आता है ज्ञायक, ऐसा नहीं आता। तो समझाने की बात है, भेद करके समझाने की बात है। समझना तो इतना है कि ज्ञान भी पोते, ज्ञायक भी पोते और ज्ञाता भी पोते,
ज्ञान भी स्वयं, ज्ञेय भी स्वयं और ज्ञाता भी स्वयं। क्योंकि जहाँ ज्ञान ज्ञेय का भेद न रहे उसका नाम ज्ञाता, और जहाँ पे ध्यान ध्येय का भेद न रहे उसका नाम ध्याता। ऐसी वस्तु है, ऐसी वस्तु की व्यवस्था, उसको अनुभूति कहते हैं। यहाँ पे ज्ञान ज्ञेय का भेद न रहे, ध्यान ध्येय का भेद न रहे। लेकिन होता कैसे है तो कि जब पर्याय से रहित द्रव्य ध्यान का ध्येय बनता है, तब पर्याय से सहित द्रव्य ज्ञान का ज्ञेय बनता है। जब तक पर्याय से रहित आत्मा ध्यान का ध्येय नहीं बनता, तब तक पर्याय से सहित आत्मा ज्ञान का ज्ञेय नहीं बनता। ये अखंड, अतुट, अकाट्य, अनादि, अनंत सिद्धांत है कि आत्मा ज्ञेय होता कब होता है, तो कि ध्येय पूर्वक ज्ञेय होता है, ध्येय पूर्वक ही ज्ञेय होता है, ध्येय बिना ज्ञेय नहीं होता। जैसे निश्चय पूर्वक व्यवहार होता है, समय के कांत पूर्वक अनेकांत होता है, स्यादवाद के अभाव पूर्वक स्यादवाद होता है। भगवान आत्मा में स्यादवाद का अभाव और अनुभूति में स्यादवाद का सद्भाव, ये व्यवस्था है। अपन वस्तु को वस्तु से देखें, और वस्तु को वस्तु से देखने से मार्ग परम सरल है, अत्यंत सरल है, मार्ग बिल्कुल कठिन नहीं है। अपन जहाँ से बताया गया, देखिए अपन शास्त्र का इम्पोर्टेंस देते हैं तो अच्छा है, स्वाध्याय तो होना ही चाहिए। गुरुदेव श्री कहते हैं 2-4-6 घंटा स्वाध्याय नहीं करे तो उसका जीवन धूल भरा। लेकिन उसमें से निकालना क्या, सब कुछ निकाल लेना, जो कहा वो सब कुछ आदर करने योग्य कि जानने योग्य। शुद्ध नहीं का विषय, द्रव्यार्थिक नहीं का विषय, परमार्थिक नहीं ना विषय, वो सत्कार आदर करने योग्य, और बाकी जो व्यवहार की बात हो जानने योग्य। व्यवहार के अंदर में क्या तक लेना। एक बार सोनगढ़ के अंदर में ऐसा प्रसंग बना, उत्तर प्रदेश से 7-8 भाई लोग आए थे, और गुरुदेव का प्रवचन चलता था 320वीं गाथा पे, जो भी अपना चलता है। अब वो प्रवचन चलता था, वो भाई लोग, गुरुदेव का प्रवचन समाप्त हुआ, रूम में मिलने के लिए गए तो कहे, साहेब आप खाली निश्चय की बात करते हैं, व्यवहार की बात ही कुछ नहीं करते। तो गुरुदेव ने दूसरे दिन प्रवचन में कहे, भाई साहब आए थे, बोल रहे थे आप कुछ व्यवहार की बातें नहीं करते, थोड़ी आज व्यवहार की बात कर लेते हैं। क्या कहा, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्राणी, मोक्ष मार्ग ये व्यवहार है। तो प्रवचन में तो क्या बोले, सुन लिया हूँ प्रवचन के अंदर, प्रवचन के बाद में सब आप सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, जो निश्चय मोक्ष मार्ग है उसको आप व्यवहार कहते हो। अब व्यवहार रत्नत्रय को यदि आप व्यवहार कहते हो तो समझ में भी आता है, वे आप निश्चय रत्नत्रय को व्यवहार कहते हैं। गुरुदेव के कल तो हम गुण गुणी के भेद को व्यवहार कहेंगे। सब आप यहाँ पे ऐसा कुछ उपदेश नहीं देते हैं कि कंदमूल नहीं खाना चाहिए, रात्रि भोजन का त्याग करना चाहिए। तो गुरुदेव ने उत्तर क्या दिया पता है, कि हमें पता नहीं था कि हम मुसलमानों की सभा में बैठे हैं। ये उपदेश तो मुसलमान रात्रि भोजन नहीं करना या कंदमूल इत्यादि नहीं, अभक्स इत्यादि नहीं खाना, ये उपदेश तो मुसलमानों की सभा में होता है, जैनों की सभा में नहीं होता। और जैन उसको व्यवहार समझता है। तो सदाचार है जीवन के अंदर में सहज होना चाहिए, इसमें उपदेश की तो कोई बात ही नहीं है। तो हमारे गुरुदेव ऐसे थे जो गुण गुणी के भेद को, दर्शन ज्ञान चारित्र को व्यवहार बतलाते थे। वो है व्यवहार, भेद मात्र व्यवहार, अभेद मात्र निश्चय, ऐसी वस्तु की व्यवस्था है। शास्त्र का पढ़ना करना है कुछ ज्ञान नहीं है, निज निरंजन अपना भगवान का ज्ञान ये नहीं, तीर्थंकर उनका ज्ञान वो नहीं, वो तो देव है परद्रव्य है, आकरु लागे पण शू थाय भाई, मार्ग तो आवो छे, तू पोते भगवान नो भंडार छो ने, मैं स्वयं भगवान का भंडार हूँ ना, भगवान का भंडार, रत्नों की खान हूँ प्रभु, आनंद गुणों की रत्नों की खान हूँ। अब समय सार को एक बार शांति से पढ़ना। अब सातवीं गाथा में आत्मा में ज्ञान नहीं, दर्शन नहीं, चारित्र नहीं, यह कहा वहाँ पर क्या कहा कि वस्तु को समझाना तो है कि ज्ञायक है मात्र वस्तु, इतना ही समझाना है।
अब समझावे तो किसे, जो ज्ञायक माने क्या वो नहीं समझता उसको किसे समझावे। तो कहते हैं व्यवहार से भेद उपजा कर कथन मात्र से ही ऐसा कहा गया कि आत्मा में ज्ञान है, दर्शन है, चारित्र है। तीन बात कही, व्यवहार से भेद उपजा कर समझाने के लिए ऐसा कहा गया कि आत्मा में ज्ञान है, दर्शन है, चारित्र है। वास्तविकता तो ज्ञान, दर्शन, चारित्र से भेद ही वस्तु में नहीं, तो कथन से व्यवहार से समझाने के लिए जो बात कही गई उसको निश्चय पकड़ लेता है। ज्ञान स्वात्मा, प्रभु ज्ञान स्वात्मा, ज्ञान स्वात्मा, ये आत्मा मात्र वस्तु है। प्रभु स्वयं तो भगवान है न भंडार का, निज निरंजन सुधात्मा का सम्यक श्रद्धान, निज निरंजन सुधात्मा का सम्यक ज्ञान, ज्ञान उसको कहा, देखा जो यू ज्ञान है न कहूँ, भगवान आत्मा का ज्ञान, भगवान आत्मा का श्रद्धान, उसका नाम ज्ञान और श्रद्धा प्रभु। और कुछ कुछ तेरा कर्तव्य नहीं, तेरा कर्तव्य इतना है कि मैं परमात्मा हूँ ऐसा ज्ञान कर, मैं परमात्मा हूँ ऐसा श्रद्धान कर, ऐसे भगवान आत्मा की दृष्टि कर, लक्ष्य कर, अहम कर, इसको छोड़ना उसको ग्रहण करना भगवान आत्मा में नहीं है प्रभु। सभी स्वभाव से भगवान है और भगवान आत्मा का ज्ञान श्रद्धान सहज मात्रा में सबके अंतरंग में हो, इसी मंगल भावना के साथ।